नमस्कार दोस्तों, आप सभी साथियों के लिए एक ज़रूरी सूचना है। विशेषकर जिन साथियों ने कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का बजटेड क्लर्क का फॉर्म भरा था और वो साथी बेसब्री से टाइपिंग टेस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए एक विशेष जानकारी ये है कि टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। जिस भी साथी को फार्म भरा है और टाइपिंग टेस्ट अपना रोल नंबर देखना है, तो वो साथी ये डाउनलोड एडमिट कार्ड फॉर टाइपिंग टेस्ट फेज़ 1 के ऊपर क्लिक करके अपना टाइपिंग रोल नंबर डाउनलोड कर सकता है। दोस्तों, इसके लिए आपको जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ है जो आपने फार्म के अंदर भरा है, वो सिंपली इसके ऊपर डाल देना है। जैसा कि आपको पता है, इसके अंदर टोटल 198 पोस्ट थी। यही आज की लेटेस्ट जानकारी है जो आप सभी साथियों के साथ है शेयर करनी थी। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो दोस्तों इसको सब्सक्राइब करना न भूलें और इस महत्वपूर्ण जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ है शेयर करना भी न भूलें। आपने यहाँ तक वीडियो देखा, आप सभी साथियों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।